चुन्नू एक छोटा लड़का था जो हमेशा सपनों की दुनिया में खोया रहता था। एक दिन वह अपने छोटे से गांव के पास के जंगल में घूमने निकला। चलते चलते उसे एक अजीब चमकती हुई चिड़िया दिखी जो किसी जादुई पंख की तरह लग रही थी। चुन्नू ने धीरे धीरे उसका पीछा किया। चिड़िया उसे एक गुफा तक ले गई। गुफा के अंदर उसने देखा कि वहाँ एक पुराना खजाना रखा था, लेकिन खजाने के साथ एक चिट्ठी भी थी। चिट्ठी में लिखा था, यह खजाना सिर्फ उसे मिलेगा जो इसे दूसरों के साथ बांटने का वादा करेगा। चुन्नू ने तुरंत खजाने को गांव के लोगों में बांटने का फैसला किया। अगले ही दिन चुन्नू का ट्वीट वायरल हो गया, जादुई पंख ने मेरी सोच बदल दी, असली खुशी खजाने में नहीं उसे बांटने में है। उसके इस कदम से पूरा गांव खुशहाल हो गया और चुन्नू सभी के दिलों में बस गया।